So finally, let's start our third session of MCQs of chapter 3. Okay, so session 1 is done, session 2 is done. This is on third chapter. So you've got 10 questions total that we're going to solve today. And let us quickly go to the questions. Reason being, I like questions today. मतलब अब तक के questions बहुत simple जा रहे थे यार. अब मजा आए. Trust me, if you have really studied law, so what you are supposed to do right now is first 3 chapter तो सब attend कर लेते हैं. अगर सच में प्रैक्टिस करना है, सच में रिस्क लेना है, सच में एफर्ट्स उठाने हैं, तो इंश्योर कि इसके आगे के चैप्टर्स करो, बिकॉज आई टेल यू व्हाई. डायरेक्टर्स सब पढ़ते हैं, कॉर्पोरेट लॉ में डायरेक्टर्स इज स्टडीड बाय ऑल, इकोनॉमिक लॉज में 2-4 चैप्टर फेमा पढ़ते हैं, सेबी सब पढ़ते हैं, सेक्रा सब पढ़ते हैं. उसके बाद व्हेन इट कम्स टू अदर चैप्टर्स यू आर लाइक छोड़ना यार, मैंने पढ़ा भी नहीं, तो उसको अटेम्प्ट करके क्या मतलब. सो यू हैव टू नो वेयर आर यू लैगिंग एंड दैट इज व्हाई वी आर हैविंग दिस सेशंस. ओके, सो लेट्स स्टार्ट विद द फर्स्ट क्वेश्चन एंड हियर इज योर फर्स्ट क्वेश्चन. Today all the questions are going to be bigger. Okay, सारे पहले कोई दो लाइन के क्वेश्चन तो है ही नहीं कोई. All the questions are huge. So focus is required more. Let's start. Due to non-compliance of certain requirements under Companies Act 2013, not amounting to fraud, a company was required to restate its financial statements for financial year 16-17 during the current year. After the financial statements were restated, it was found that MD of that period, who is now retired, was paid excess remuneration to the extent of rupees 5 lakh. State whether such excess amount is recoverable. Okay, here are your options. A. Nothing can be recovered from the ex-MD. B. Excess amount shall be recovered irrespective of whether he at present is the MD or not. C. Only 50% of excess amount is recoverable because no fraud is involved. D. Only 25% of excess amount is recoverable because no fraud is involved. Okay, you know how to give the answers. A, B, C, D. Char wo hone chahiye. This way I can see the answer. Doing it on the Zoom call ka ikalota idea so that I can to see the answers and you also have the responsibility ki answer dena. Okay, I see the answers coming up. B. Okay, sabka answer B aa raha hai abhi tak to. B. सबका खुद से आ रहा है कि पहले चार ने बी बोला, उसके बाद नेताजी आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं. यूनिट या फर्स्ट 2-3 आंसर तो हमारे मस्त जा रहे होते हैं. वी लव इट मैम. क्या क्वेश्चन पूछा आप, सिर्फ 2-3. ओके, सो ऑब्वियसली नाउ दैट एवरीबडी सेड बी, तो फिर तो आंसर हैज टू बी बी ओनली. नाउ डू यू नो द सेक्शन? कहा से आया व्हाटएवर बुक यू आर रेफरिंग उसमें भी वही सेक्शन होगा, बस कहाँ है वो आप ढूंढ लेना. ओके, सो सेक्शन 19 इज क्लियरली रिटन दैट वेयर अ कंपनी इज रिक्वायर्ड टू रीस्टेट इट्स फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स, कंपनी शैल रिकवर फ्रॉम एनी पास्ट प्रेजेंट मैनेजिंग और होल टाइम डायरेक्टर और चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर बाय व्हाटएवर नेम कॉल्ड. इवन इफ यू आर पास्ट ऑफिसर तो आपसे भी रिकवरी होगी. यस, सो अकॉर्डिंग टू दैट इसका आंसर वॉज बी. ओके, मस्ट इजी. Are you liking it? Question 2. Capable Limited appoints Mr. Vikas as the managing director of the company. The board of directors entrusted him with some powers. Mr. Vikas is not ready to do administrative acts authorized by the board. Keeping in view that he has been entrusted with substantial powers of management, decide the acts which Mr. Vikas can undertake. Okay, here are your options. To draw and endorse any check on account of the company in any bank. B. To sign the financial statements of the company. C. To draw or endorse any negotiable instrument. Or D. To sign any certificate of share. Oh, so people are giving the answers. B. वापस यूनिट आ रहा. B.
ओके मेनी आंसर्स कमिंग बी, कुछ का आंसर ये था, चार बार बी सुन के उन्होंने अपना फट टैक्स बी कर दिया है. ओके सो पीपल आर वेरी अलर्ट, रिफ्लेक्सेस आर बीइंग स्ट्रांग. ओके बी, ठीक है, सबके आंसर्स बी हैं. वाओ यार, कैसे पता तुमको? करेक्ट, करेक्ट आंसर इज बी, बिकॉज उसको एडमिनिस्ट्रेटिव एक्ट करने ही नहीं है. एंड इफ यू सी आउट ऑफ दिस, बाकी सब एडमिनिस्ट्रेटिव एक्ट, बट साइनिंग एफएस इज नॉट एडमिनिस्ट्रेटिव एक्ट. It is only the person having substantial powers of management can do it. Yes, actually, अरे तुम देखो ना, this is not from this chapter. It is a combo of chapter 2 and chapter 3. Because MD के substantial powers chapter 3 में है, but administrative powers of board chapter 2 में है. Because second chapter का नाम ही meetings and powers of board है. ठीक है, so that way if you see, this is section 179 powers of board में. अगर तुम उसके details पढ़ोगे तो वहाँ administrative powers मिलेंगे और यहाँ MD के substantial powers मिलेंगे. So there भी आगे जाके कुछ क्वेश्चन ऐसे भी आएंगे जहाँ ये तो चलो फिर भी, इफ यू सी टू चैप्टर्स ऑफ कंपनीज एक्ट ओनली एंड दैट टू दे आर रिलेटेड, वो दोनों मिक्स हुए. आगे यू फाइंड क्वेश्चन जिसमें टू डिफरेंट चैप्टर्स ऑफ कंपनीज एक्ट विच आर नॉट इवन रिलेटेड हैव बीन मिक्स्ड. रादर आरटीपी मे 2021 के जो केस सिनेरियो बेस्ड एमसीक्यूज हैं, दे हैव दिस थिंग, टू चैप्टर्स मिक्स करके एमसीक्यूज. इट्स फन, यू शुड सॉल्व देम. आई हैव टोल्ड यू ईच टाइम, अगर खुद से सॉल्व करो नहीं होता है, वीडियो है यूट्यूब पे वो देख लो, बट प्लीज सॉल्व देम, इट विल बी फन. ओके, बिकॉज यू लर्न, वो ऐसे पूछते क्या, बाप रे सोचा ही नहीं. इज दिस ओके? सो नेक्स्ट, मूविंग अहेड टू द थर्ड क्वेश्चन. यू आर होल टाइम डायरेक्टर ऑफ चोको चिप्स प्राइवेट लिमिटेड एंड विशेस टू अपॉइंट मिस्टर वनीला सिक्वेरा एज इट्स मैनेजिंग डायरेक्टर हु हैज अटेन्ड द एज ऑफ 72 ईयर्स. However, board has got to know about the fact that no company shall appoint or continue the employment of any person as MD, WTD or manager who is below the age of 21 years or has attained 70 years. You are requested by the board to evaluate the situations and suggest whether he can be appointed as MD. Here are your options. A. Yes, he can be appointed as MD by the board. I am telling you, most appropriate has to be the answer. You can have more than one, most appropriate. Okay? B. No, he cannot be appointed as MD at all. C. Yes, he can be appointed as MD by shareholders through SR. D. Yes, he can be appointed as MD by making an application to NCLT. Okay, so the answer is coming up. C. जब तुम सबके आंसर सी है तो आंसर सी ही है फिर. व्हेन यू हैव ऑल डिसाइडेड कि आप तो यूनिटी स्ट्रेंथ, मैम ने बोला था ट्रिकी क्वेश्चन होगा, देखो मैम कितना करेंगे, अरे वो इतना पढ़ गया कि दो सेशन में टोटल मिला के नहीं पढ़ा था. दोस टू सेशंस हैड अप्रोक्सीमेटली 45 सेक्शंस के दो चैप्टर मिला के 22-23. ये सेशन 10 सेक्शन का चैप्टर है. व्हाट वी डिड वाज लास्ट टू टाइम्स वी डिडंट स्टडी, दिस टाइम वी स्टडीड द सेम चैप्टर थ्राइस टू कंपेंसेट. ऐसे वाले आंसर दे रहे हो तुम लोग, मतलब आई एम सुपर इम्प्रेस्ड अभी तो, लेकिन सिर्फ अभी. ठीक है, मतलब आगे डिपेंड करता है ना, हाउ डू यू टेक इट अहेड, है ना. सो हर्ष, आई कैन सी योर वीडियो ऑन. अभी नहीं, मैं थोड़ी पूछ रहा हूँ. आईसीआई ने जो क्वेश्चन कहते खाली वो हमने डम्बल करे हैं और कुछ नहीं, हम थोड़ी इजी पूछ रहे हैं. मैं तो डिफरेंट, मैं तो तुम्हें बोला ट्रिकी क्वेश्चन आने वाला है. तुम लोग को ऐसा, आप यू स्टडीड सो मच कि तुमको ऐसा ट्रिकी लगेगा ही नहीं. चलो इसी बात पे लेट्स गो अहेड, लेट्स ट्राई द नेक्स्ट वन. सो दिस इज सेक्शन 196 चैप्टर 3. सो ओवर हियर इफ यू सी, तुम्हें पता है ना, अप टू 18 इयर्स से नीचे तो यू कैन नॉट बी, म्यूट करो ना प्लीज, किसी का अनम्यूट है. हो गया ना सबका म्यूट. ओके, सो इफ यू बिलो 18 तो यू कैन नॉट अपॉइंट एज एमडी. यस, हेलो, बल्कि बिलो 21 ऑल्सो एमडी तो नहीं बनता. ठीक है, 21 टू लेस देन 70 इज अपॉइंटेड बाय ओआर, 70 एंड अबव अपॉइंटेड बाय एसआर. बराबर, ये हमने पढ़ा है. कहाँ पढ़ा है? हमारी बुक में देखो, यहाँ पे एक चार्ट है जिसमें एज लिखी है, एटलीस्ट 21 लेस देन 70 ओआर, 70 एंड अबव एसआर. यस, आई एम जस्ट टेलिंग द क्रक्स ऑफ इट. ओके, लेट्स गो अहेड टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. मिस्टर ए वाज अपॉइंटेड एज मैनेजर of PQR Limited for the period of 5 years on 20th June 2015.
Considering his performance and dedication, before completion of his tenure, management decided to reappoint him as a manager. On which date his reappointment will be considered valid? Okay, here are your options. A, 20th June, B, 1st February, C, 1st February 19, 1st February 20, or 10th September 2018. ये ऐसा एक क्वेश्चन है जिसमें ICICI ने अपनी बुक में जहां दिया है वहां मिस्टेक किया है, फिर हमने उसको करेक्ट करके ये करेक्टेड वाला वर्जन. Okay, so the answer is coming up A. Okay, A. C भी है. ओ चलो कोई तो अलग कुछ तो यूनिटी टूटी तुम्हारी. Okay, so C. Okay, बाकी सबका A. है ना? A तक होते आंसर. आ रहे आंसर आ रहे. प्रियांजी का आंसर C है. Now I see that unity is strength with कोई मजा नहीं लाइफ में. Let's take our own stands. अब मजा आएगा. सुनो ना, एक सेकेंड मेरे को बताना तुम कैसा कैलकुलेट करते हो. कैसा तुम पहले रूल्स तुम्हें मालूम है ना? रूल बिफोर आई टेल यू आंसर, ऑब्वियसली अभी आंसर तुम्हें बता ही दूंगी, बट बिफोर दैट टेल मी विच सेक्शन इज दिस. दिस सेम सेक्शन जो अभी पिछले क्वेश्चन में था यार, 196 राइट. जो सेम चार्ट सब कुछ सेम था. अब सुनो, इफ यू नो once they can be appointed for a term of 5 years and they are allowed to be reappointed in the last year of their term. Theek hai? Now if you see in the current case, he was appointed for a period of 5 years on 20th June 2015. Considering his performance before completion of his tenure, management wants to reappoint him. On which date his reappointment will be valid? Uska jo last year of term hoga tabhi. So if you see 20th June 15 se appoint hua, to first year khatam hoga 19th June 16. Yes? Hello? अच्छा तो 20 ले, तुम्हारा शायद 1st अप्रैल से जो ईयर स्टार्ट होता है 1st अप्रैल को ही खत्म होता है. नॉर्मली 31st मार्च खत्म होता है. हेलो वापस. 20 जून व्हेन ही वाज अपॉइंटेड फॉर 5 इयर्स, फर्स्ट ईयर, सेकंड ईयर, थर्ड ईयर, फोर्थ ईयर, ही कैन नॉट बी रीअपॉइंट. ही कैन बी रीअपॉइंटेड ओनली इन द लास्ट ईयर ऑफ हिज टर्म. सो इफ यू सी 16, 17, 18, 19 में उसका लास्ट ईयर ऑफ हिज टर्म होगा. सो ऑब्वियसली ही कैन बी अपॉइंटेड ऑन 20th June 2019, say if you reappoint him, it will be valid. Hello? Okay? I don't understand. जिन्होंने ये आंसर दिया और वो करेक्ट भी आया तो भी उनका स्माइल आया होगा. Probably is like, but unit में मजा ही नहीं आया. You said A, the answer is A, so you be happy? Yeah? बट टर्म तो विल एंड ऑन द डे व्हेन दे आर अपॉइंटेड ना. सॉरी, टर्म विल एंड, टर्म स्टार्ट ऑन द डे व्हेन यू आर अपॉइंटेड, सो द टर्म विल एंड अकॉर्डिंगली. राइट, नो, फ्रॉम 19 फॉर अनदर 5 इयर्स, ही कैन बी, और 3 इयर्स, व्हाटएवर, एज मच एज यू वांट, ही कैन बी रीअपॉइंटेड इन द लास्ट ईयर ऑफ हिज टर्म. Which will take effect only when the term ends. But he can be reappointed. Reappointment will become valid. Yeah, but even 1st February comes with the last year, right? I agree, that also comes. But we have to choose the most appropriate, na? That is the earliest date. Us din agar aap karoge, toh fir valid ho jayega. Fir uske baad bhi 20th June, be it 25th June, be it whatever, sab valid hoga. Okay, matlab we have to give the most appropriate. Us wajah se answer comes to A. ICICI ने जो ए का ऑप्शन दिया था ना, वो 24 जून दिया था. कैसे भगवान जाने आंसर उसने मतलब ए ही दिया है, बट समहाउ दे रोट दैट 24 जून और आंसर 24 जून दिया. इफ यू अंडरस्टैंड, वो अर्लीस्ट डेट होने की वजह से वो करेक्ट हो जाएगा, बिकॉज कोई और ऑप्शन नहीं, बट देन वो समझाना बहुत भारी हो जाएगा. देन द अर्लीस्ट डेट, या सी वुड हैव बीन द राइट आंसर. तो फिर सी होता. द अर्लीस्ट डेट वुड बिकम द मोस्ट अप्रोप्रिएट. मतलब 20 जून के बाद व्हाट एवर इज द अर्लीस्ट डेट वुड हैव बीन मोस्ट अप्रोप्रिएट. यहां 20 जून है तो 20 जून, आईसीआई के ऑप्शन में 24 जून है तो 24 जून. अगर ये 20 जून 2017 होता जैसा अभी हर्ष ने पूछा, देन द 1st फेब 2020 वुड बी राइट.
because we're going for the most appropriate. Okay? चले मैं तो बताऊँ, इसके पहले वाले तुमको इजी लगे, ये तुमको नहीं लगा, मेरे को ये लगा, पहले वाले नहीं लगे, बट कोई बात नहीं, आगे चलते हैं. 196, the same thing, in the same chart, we have one more thing over here. So if you see, over here, we make this chart, maximum term 5 years, when you are appointed, यहाँ से first year, second year, third year, fourth year, no problem, last year of appointment, you can be reappointed, reappointment is allowed. ऐसा section 196 में लिखा है, till you can go and read it. Is this okay? So moving ahead to the next question, question 50. Lockworth Safety Gears Private Limited pays remuneration to its directors on yearly basis. Company has a whole time director on board. Currently, they appointed Mr. X MD of the company. Now company already WTD hai and they are appointing MD. Now company has to keep in mind that overall remuneration to the directors, including MD, WTD and manager, shall not exceed maximum limit mentioned under the act. If there is more than one MD, WTD manager, how much is the maximum remuneration that is allowed in a financial year? Here are your options. A. 3% of net profits, B. 5% of net profits, C. 10% of net profits, and D. 11% of net profits. Most appropriate. ओके बी सी डी ओ वाओ आई एम लाइक इट कोई तो ए होगा डी ओके बी सी डी जिनके आंसर्स है वो स्क्रीन पे आंसर्स रहने चाहिए सो दैट मेरे को पता चले सबके आ रहे हैं आंसर्स सी बी डी सी ए नहीं बोल रहा यार कोई मजा नहीं आ रहा लाइफ में डी आयुषी व्हाट्स योर आंसर ओके बी ये इतना अच्छा क्वेश्चन था ये बी सी डी तीनों आंसर है इसके ओके यू कैन पुट योर आंसर्स डाउन बी सी डी सब ए ने क्या बिगाड़ा था फिर ए तो पक्का मतलब इट्स लाइक मैम ए तो पक्का है ये हमको मान बाकी आप कुछ भी ले लो दैट्स द रीजन आई सेड मोस्ट अप्रोप्रिएट नाउ इफ यू रीड द क्वेश्चन फर्स्ट ऑफ ऑल इट स्पेसिफिकली टॉक्स अबाउट एमडीडब्ल्यूटी मैनेजर ओके एमडीडब्ल्यूटी मैनेजर में भी दे हैव क्लियरली सेड कि कंपनी में एक डब्ल्यूटीडी है दे अपॉइंटिंग वन मोर एमडी Now, if you see ना मेरी बात ध्यान से सुनना other than this, I'm giving you a normal logic for life, बहुत काम आएगा इसमें MCQs में कभी कभी what ICAI does is, they are trying to ask you a direct question only, but उसके आजू बाजू एक केस फ्रेम कर दिया जाता है and then at the end, एक direct question डाल दिया जाता है Now, case just keeps confusing you, and if you see, वो direct question का direct answer है Even if the case was not there, answer वही होता Over here, if you see, just the last line, how much maximum remuneration is allowed in a financial year? For whom? If the company has more than one MD, WTD manager, then how much maximum remuneration is allowed in a financial year? अगर तुम्हारा confusion C or D होता ना, I understand that. Because वो दोनों correct answers है. 5% is only when the company has only one MD, WTD. More than one के लिए 10 है. ठीक है? But those who said D, उनका भी correct है. Why? Because overall तो maximum 11 है ना. I hope you're understanding. So now your confusion should have been between C and D. A and B ka to sab, A to if you know 3% is for non-executive directors when company does not have MD-WTD. 5% is for MD-WTD manager when there is only one. 10% is for MD-WTD manager more than one. And 11 is overall maximum. Over here, now the confusion, jo bach jata ki, ma'am, C aega ya D aega? क्वेश्चन की लैंग्वेज पढ़ो तो वो स्पेसिफिकली आपसे सिर्फ एमडीडब्ल्यूटी मैनेजर का पूछ रहे हैं सो योर आंसर हैज टू बी सी बीइंग द मोस्ट अप्रोप्रिएट क्वेश्चन का लैंग्वेज रियली मैटर्स बिकॉज इफ यू रीड इट इफ देयर इज मोर देन वन मैनेजिंग डायरेक्टर होल टाइम डायरेक्टर मैनेजर हाउ मच मैक्सिमम रेमिशन इज अलाउड लिसन टू मी केयरफुली इफ एनीबडी इज थिंकिंग मैम इन दैट केस ऑल्सो मैक्सिमम इज 11 एक सेकेंड वो तो वो लाइन नहीं होती तो भी 11 होता इफ कंपनी हैज वन एमडी ऑल्सो तो भी ओवरऑल मैक्सिमम 11 ही है आई होप यू अंडरस्टैंडिंग नंबर ऑफ एमडी से ओवरऑल मैक्सिमम नहीं बदलता यहां पे उन्होंने नंबर ऑफ एमडीज के बेस पे क्या बदलता है पूछा है सो योर आंसर हैज टू बी सी इज दिस ओके या एंड मेरी बात सुनो योर इंटेंशन हैज टू बी वेरी क्लियर पता है तुम यहां पे सिर्फ 10 क्वेश्चन के 10 आंसर सुनने नहीं आए हो
you are learning the technique to solve MCQs. Okay? ऐसा नहीं होना चाहिए कि मैम जो 10 क्वेश्चन करते हैं वो 10 मेरे को आते. You have to learn कि उसके बाद किसी ने आपको 100 भी पूछे तो भी आपको आना चाहिए, because you know वो क्वेश्चन की लैंग्वेज ऐसे पढ़ते हैं, क्वेश्चन का मीनिंग ऐसे निकालते हैं. You know that over here it happened. I want you to learn techniques from me. Not just these 10 questions, 20 questions, 100 questions. Nah. साथ में बैठने का आइडिया वो है कि मेरे साथ 100 पढ़ो और फिर यू बी केपेबल ऑफ सॉल्विंग अनदर 1000. लर्न दैट टेक्निक. क्वेश्चन में क्या होता है, हिडन एडजस्टमेंट कैसे मिलता है, क्रैक कहां से करना है, कहां, दैट इज व्हाट वी आर हियर. इज दिस ओके? हेलो. ओके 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 ओके. आई लाइक दैट स्माइल. अभी कुछ लोग ही बच गई है, बट आई एम लाइकिंग इट, यू नो, थ्रू आउट द सेशन इफ यू आर स्माइलिंग इट्स गुड. ओके, स्टार्ट करें नेक्स्ट क्वेश्चन. पहले ये समझ लेते कहाँ से आया. 197 इफ यू नो मैक्सिमम लिमिट्स का एक चार्ट है जो आई ऑलवेज मेक इन द क्लास. तुमने जहाँ से भी पढ़ा है वहाँ भी उसका वो चार्ट तुम बना सकते हो. कोई भी बहुत बड़ी चीज पढ़ो ना, हमेशा उसका समरी चार्ट बनाओ. टू थिंग्स दैट विल हेल्प यू. वन, इफ यू आर एबल टू मेक दैट चार्ट, यू विल गेट कॉन्फिडेंस कि मेरे को समझा, एंड यू विल रिमेंबर इट मोर क्योंकि तुमने बनाया. एंड इफ यू नॉट एबल टू मेक दैट चार्ट, यू विल नो अब इसको वापस पढ़ना पड़ेगा. ठीक है? सो हियर इफ यू सी देयर इज अ चार्ट जहाँ पे एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर MD WTD मैनेजर, इफ देयर इज मोर देन वन, मैक्सिमम इज 10% ऑफ नेट प्रॉफिट्स. यस. ओके, सो दिस इज सेक्शन 197 एंड मूविंग अहेड टू योर नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 6. सो अमरको कंपनी लिमिटेड, अ कंपनी इनकॉर्पोरेटेड अंडर कंपनीज एक्ट 2013, वॉन्ट्स टू अपॉइंट मिस्टर अश्विन एज अ होल टाइम डायरेक्टर ऑफ द कंपनी. Mr. Ashwin travels to abroad for other business commitments and usually resides outside India for a period of 12 months. Now, Mr. Ashwin wants to know the eligibility condition with respect to the condition of resident in India for the appointment of full-time director. You as a qualified chartered accountant and a dear friend to Mr. Ashwin is required to help him out considering the provisions of Companies Act 2013. Here are your options. A. Mr. Ashwin should be a resident in India. ये सारे options एकदम same दिखेंगे. So be careful when you're reading them. ठीक है? Mr. Ashwin should be a resident in India, that is staying in India for a continuous period of not less than 12 months immediately preceding the calendar year in which he is to be appointed as full-time director. B. Mr. Ashwin is not required to comply with the condition of resident in India as the condition of staying in India for a continuous period of not less than 12 months immediately preceding the calendar year does not apply to a company established in SEZ. C. Mr. Ashwin should be a resident in India, that is staying in India for a continuous period of not less than 12 months immediately preceding the date of his appointment as full-time director. D. Mr. Ashwin is not required to comply with the condition of resident in India as the condition of staying in India for a continuous period of not less than 12 months immediately preceding the date of his appointment does not apply to a company established in SEZ. एक बार के लिए ऐसा लगा सब ऑप्शन सेम सेम जैसे ही है, एटलीस्ट दो तो सेम है, बट इफ यू रीड इट द ऑप्शंस आर नॉट सेम. ओके, सी ये बाकी वो प्लीज तुम पढ़ी जा पढ़ी जा पढ़ी जा आंसर दो ना. सी उल्टा सी, सीधा सी, करेक्ट. डी, ओ नाइस डी. बट क्वेश्चन में एससी सेट के बारे में लिखा ही कहाँ है? सी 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 सी. लॉट ऑफ सी इज कमिंग एज आंसर. आई कैन सी ए ऑल्सो एज आंसर. Okay, CA, correct. You being a qualified chartered accountant, you have to answer. Zimmedari se answer do please. Okay. Now first of all, if you see, iske do option to every, you can easily, you know, just nullify them because question mein sa kahin nahi likha tha the company is in SEZ. If you read the question, SEZ kahan likha hai bhai question mein? Kahin nahi. Right? Main tumhe ek baat bata dun. Whoever in this class is trying to do this, कि तुमने ना वो ICI के जो MCQs थे ना वो पढ़ लिए या फिर वो बाजू में रख लिए एंड वो भी है सामने उसके आंसर्स एंड यू आर डूइंग दिस सेशन विद मी.
तुम फंस जाओगे। आई टेल यू व्हाई। पहले तो ये ऑप्शंस इंटरचेंज्ड हैं, क्वेश्चन के आंसर के वर्ड्स चेंज होते हैं, जो रॉन्ग होता है उसमें करेक्शन होता है, तो तुम्हारा आंसर बदल जाएगा, है ना। तो जो ब्लाइंडली मेरे को ऐसे का आंसर देगा वो मेरे को पता चल जाएगा कि कहाँ से आया, है ना। आंसर में जनरल, मैं मेरी आदत है जनरल बोलती हूँ, क्योंकि स्पेसिफिकली बोलती नहीं हूँ। सो आई एम जस्ट टेलिंग यू दिस, आंसर इस क्वेश्चन को पढ़ के इस क्वेश्चन का दो। अगर तुम यहाँ पे ऐसी कोई चीज कर रहे हो कि तुम ऐसे की कहीं से एमसीक्यू सारे लेके बैठे हो, या तुम्हारे पास मेरी प्रैक्टिस मैनुअल है वो लेके बैठे हो और मेरे को आंसर्स बता रहे हो, किसके साथ मस्ती कर रहे हो? क्या फर्क पड़ता है इफ यू गो रॉन्ग और यू गो राइट, मेरे को क्या पढ़ना आ रहा है? दिस इज फॉर योर प्रैक्टिस ना। बच्चों वाली हरकतें मत करो प्लीज, पकड़े जाओगे, ठीक है। सुनो, फर्स्ट ऑफ ऑल इन दिस क्वेश्चन डिड यू फाइंड इट एनीवेयर? एससीजेड में है ये कंपनी, कुछ भी था ऐसे करके। तो क्वेश्चन ऑप्शन बी और डी क्या कर रहे हैं यहाँ पे? बिकॉज बी और डी में लिखा है एससीजेड एग्जेम्प्ट है। आई नो एससीजेड एग्जेम्प्ट है, बट ये कंपनी एससीजेड में नहीं है। हेलो, आई होप यू अंडरस्टैंडिंग। एससीजेड इज एग्जेम्प्ट बट दिस कंपनी इज नॉट इन एससीजेड। क्वेश्चन में कहाँ लिखा है कंपनी इज इन एससीजेड? यस, आर यू गेटिंग द पॉइंट फर्स्ट ऑफ ऑल? ठीक है, तो इसलिए ना फर्स्ट थिंग यू इज ऑप्शन बी और डी तो किसी काम के। अब योर ऑप्शन हैज टू बी फ्रॉम ए और सी, ठीक है ना। ए इज ऑल्सो करेक्ट एंड सी इज ऑल्सो करेक्ट, बट विच वन इज मोस्ट अप्रोप्रिएट डिपेंड्स ऑन द क्वेश्चन द लैंग्वेज। अगर तुम देखो इमीडिएटली प्रोसीडिंग कैलेंडर और ईयर वाला रूल भी तुमने कहीं तो भी पढ़ा है, बट दैट इज रेसिडेंट डायरेक्टर का कंडीशन। हेलो, अब तो वो भी चेंज हो गया, इमीडिएटली प्रोसीडिंग ईयर हो गया, राइट। यहां पे क्वेश्चन इज नॉट अबाउट रेसिडेंट डायरेक्टर। Guys, please listen to me carefully. एक होता है resident director का rule, section 149, subsection 3, that every company must have a director as resident director. वो कोई भी हो सकता है। And दूसरा है 196 का rule, that your MD, WTD manager must be resident of India. वो है schedule 5 का rule. Yes, ठीक है। अब ये question सोच के मुझे ये बताओ, ये MD, WTD क्वेश्चन के ये बताओ मुझे कि ये MDWTD का क्वेश्चन लग रहा है, नॉर्मल रेसिडेंट डायरेक्टर का क्वेश्चन लग रहा है? MDWTD, राइट। सो लेट मी टेल यू, फॉर अ नॉर्मल रेसिडेंट डायरेक्टर इमीडिएटली प्रोसीडिंग कैलेंडर ईयर का रूल है, MDWTD के लिए प्रोसीडिंग 12 मंथ्स का रूल है। नाउ आई डोंट थिंक यू हैव एनी डाउट अबाउट द आंसर, द आंसर इज सी। इस ओके, हाँ जी, हाँ फाइनेंशियल है, वही तुमने बोला, अब तो वो भी चेंज हो गए, प्रीवियस ईयर हो गए। मैंने बोला कैलेंडर ईयर बोला, मैंने कहा वो रूल वहाँ है, अब तो वो भी चेंज हो गए, प्रीसीडिंग ईयर हो गया, ठीक है। सो नाउ प्लीज रिमेम्बर, इसमें कंफ्यूजन, पहले तो एससीजेड का क्वेश्चन ही नहीं था, यू हैव टू बी वेरी अलर्ट कि ये दो ऑप्शन तो ऐसे ही निकाल दो, एंड देन जो दो बचे उसमें ये देखो कि रेसिडेंट डायरेक्टर का क्वेश्चन है या वहाँ का क्वेश्चन है। इज दिस ओके? बिकॉज इट वॉज WTD, तो ऑब्वियसली सी इज द आंसर। यस, सो सेक्शन 196 शेड्यूल 5 अपॉइंटमेंट ऑफ MDWTD, और यहाँ पे शेड्यूल 5 की फिफ्थ कंडीशन है रेसिडेंट ऑफ इंडिया, और जब तुम इसका एक्सप्लेनेशन पढ़ोगे तो वहाँ क्लियरली लिखा है इमीडिएटली प्रोसीडिंग 12 मंथ्स। यस, हाँ, तो अब मुझे बिफोर आई गो टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, वीर क्वेश्चन इजी आ रहे ना अभी भी, है ना, हो रहा है ना। अच्छा, मेरे को आपको स्टार्टिंग में क्वेश्चन इजी लगे थे ना, तो मेरे को एक और पूछ लेते हैं, मजा आ रहा है कि नहीं। ओके, सो लेट्स गो अहेड, लेट्स डू द नेक्स्ट क्वेश्चन। सो दिस इज द सेवेंथ क्वेश्चन, तीन और क्वेश्चन बचे हैं, मजा आएगा। FNI लिमिटेड, अ लिस्टेड कंपनी अंडर कंपनीज एक्ट 2013, हैज मिस्टर अभिषेक एज CFO ऑफ द कंपनी। मिस्टर अभिषेक हैज बीन इन फुल टाइम एम्प्लॉयमेंट एट FNI लिमिटेड। नाउ मिस्टर अभिषेक हैज बीन ऑफर्ड टू बी अ होल टाइम डायरेक्टर एट M&N Limited, इन विच More than 51% of paid-up share capital is held by FNI Limited. Mr. Abhishek seeks your advice whether he can proceed with the offer of whole-time director considering the provisions of the Companies Act 2013. Here are your options. Very small, please zoom kar lena thoda sa. Isse bada isko kar nahi sakte the. Theek hai. So, A. Mr. Abhishek may proceed with the offer of whole-time director
at M and N Limited as KMP shall not be disentitled from being a whole-time director in any company after obtaining the permission of board of the first company, F&I Limited. B. Mr. Abhishek shall not be able to proceed with the offer of whole-time director at M&N Limited as whole-time KMP shall not hold office in more than one company at the same time. If you understand, more than one correct answer yahan pe hai. Most appropriate dhoondna hai. Theek hai? C. Mr. Abhishek may proceed with the offer of whole-time director at M&N Company as the company is a subsidiary of F&I. And lastly, D. Mr. Abhishek shall not be able to proceed with the offer of whole-time director at M&N Limited as a whole-time KMP shall not hold office in more than one company at the same time, including its subsidiary. So now, what are your answers? Okay, show me the answers. C. अरे वाह, बड़े सारे C answers में आज तो. आयुषी मानिक, your answers. C. Okay, C. प्रवीणा, your answer. नेहा, केतल, हीना, अर्पित, सबके आंसर्स देखने को. सी. ओके. प्रवीणा, नेहा, चलो ठीक है ना. एवरीबडी इज आंसर सी ना. यूनिटी स्ट्रेंथ ना. हम वापस यूनिटी पे आ गए ना. कोई नहीं, you most welcome. So obviously the answer is C. Why? One person is allowed to be KMP in only one company at a time. क्योंकि तुम्हें अगर याद हो, एक इंसान एक टाइम पे कितनी संभाल सकता है? 20 companies, 165 में लिखा है. पर एक इंसान एक टाइम पे कितनों का होल टाइम? एक का ना, होल टाइम तो एक के ही होगे ना. बाकियों के पार्ट टाइम, होल टाइम तो एक के ही होगे. बट फिर भी पीपल वर नॉट लिसनिंग. तो सेक्शन 203 गेव टू एक्सेप्शंस, जिसमें से एक सब्सिडरी कंपनी है. सो यू आर अलाउड टू बी इन मोर देन वन कंपनी. द अदर कंपनी इज अ सब्सिडरी, मतलब एक ही सब्सिडरी अलाउड है. ऐसा नहीं सारी सब्सिडरीज में ही बन जाओ. हेलो, मतलब कुछ सोचो ना, होल टाइम कितनों के यार. ऐसे तो हम बोलते हैं वैसे 20 संभाल सकते हो, पर होल टाइम कितनों के? सो जस्ट रिमेंबर सेक्शन 203 ओवर. यहाँ पे ना एक रूल है, मैक्सिमम KMP, क्या की मैनेजरियल पर्सनलशिप, जिसमें लिखा है अ होल टाइम KMP शैल नॉट होल्ड ऑफिस इन मोर देन वन कंपनी, बट उसके एक्सेप्शन है सब्सिडरी कंपनी एंड विद द परमिशन ऑफ बोर्ड यूनानिमस रिजोल्यूशन ऑफ द सेकंड कंपनी. अगर तुम यहाँ पर कोई जो फर्स्ट ऑप्शन था ना, उसमें लिखा था अप्रूवल ऑफ बोर्ड, लेकिन फर्स्ट कंपनी का लिखा था. सेकेंड कंपनी का होता तो तुम यहाँ अटक सकते थे, क्योंकि इसके दो एक्सेप्शन है. सेकेंड रूल, सेकेंड एक्सेप्शन यह कि सेकेंड कंपनी UR पास करे तो हो जाएगा. Yes, अब ऐसी चीजों में क्या होता है, आपको एक एक्सेप्शन याद रहता है, एक नहीं रहता है. एंड इफ करंटली यू आर इन दैट स्टेट, मैम सेकंड ऑप्शन, सेकंड एक्सेप्शन तो मेरे को याद ही नहीं था. तो आई होप यू नो व्हाट आई एम टॉकिंग अबाउट. हां, यस. सो दैट्स क्वेश्चन 17. लेट्स गो अहेड टू क्वेश्चन 8. हां जी. या राइट. नहीं, बट जहां अ सब्सिडरी लिखा है वहां अ सब्सिडरी सिंपली मीन्स वन सब्सिडरी. बिकॉज इफ यू अंडरस्टैंड द इंटेंशन ऑफ द सेक्शन इज सो दैट यू कैन गिव टाइम टू द कंपनी दैट यू वर्किंग होल टाइम विथ. तो अब अगर आप एक के ऑलरेडी हो, चलो उसकी सब्सिडी के भी होल टाइम हो, अब उसकी 10 सब्सिडी के आप तो होल टाइम तो नहीं हो सकते ना सबके. जस्ट टू गिव इफेक्ट टू द इंटेंशन ऑफ लॉ, आधी चीजें वैसे ही इंटरप्रेट होती है टू गिव इफेक्ट टू इंटेंशन. ओके, तो वो करेक्ट हो सकता था. नहीं, विद प्रायर अप्रूवल में अगर वहां UR मेंशन नहीं है तो वापस मोस्ट अप्रोप्रिएट ढूंढते हैं. अगर UR मेंशन होता तो वो मोस्ट अप्रोप्रिएट हो सकता था. तो ऑब्वियसली दो करेक्ट आंसर्स नहीं हो सकते ना. सो दे गिव ओनली वन. ओके, सो मूविंग अहेड टॉकिंग अबाउट द नेक्स्ट सेक्शन. अब क्या हुआ है, पता है, नेक्स्ट क्वेश्चन का ना सेक्शन तुमको पहले दिख जाएगा, क्वेश्चन बाद में आएगा. सो इफ यू फील वाओ मैम हेल्प हो गई, कुछ नहीं हो रहा तुम्हारा.
सुनो ना, ये क्वेश्चन बहुत अच्छा है, मतलब आई लव्ड इट. ओके पढ़े. पब्लिक को वैसे डाउट आ रहा है, यू लव्ड इट, कुछ तो लफड़ा इसमें. नहीं, इतना भी आई डिडंट लव इट, आई लव द नेक्स्ट वन मोर. सो हसमुख लिमिटेड इनकॉर्पोरेटेड अंडर कंपनीज एक्ट 2013 हैव WTD मिस्टर राम हु हैज बीन रीअपॉइंटेड इन AGM हेल्ड ऑन 28th August 2019. मिस्टर राम सर्वड एज WTD ऑफ द कंपनी फॉर नियरली 4 years and his tenure of office would expire on 24 December 2020. Further, the company's upcoming AGM is scheduled to take place on 25th October 2019. In the said AGM, Mr. Ram has been reappointed as WTD of this for his last tenure. You are required to comment about validity of reappointment of Mr. Ram by the company. Here are your options. A. The reappointment of Ram is valid in law as reappointment can be made for a period not exceeding 5 years at a time provided AOA provides for such appointment before 1 year of the expiry of his term. B. The appointment of Ram is invalid in law as reappointment cannot be made earlier than 1 year before expiry of his term. C. Reappointment of Mr. Ram is valid in law provided the resolution for appointment has been passed with consent of all the directors present at the board meeting for approving the appointment at the AGM. Matlab you are. D. The reappointment of Mr. Ram is invalid in law as no special resolution for reappointment has been passed at the AGM for approving the same. Okay, B. Okay, I see A answer is A also. Good. A, B, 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 okay, B, B, everybody B, कोई C नहीं बोलेगा, okay, सब A, A then A, बाकी सब B है, okay, ठीक है, कोई C तो बोला ही नहीं, कोई बात नहीं, first rule, if you know, उसका term, just look into the question once, he was appointed in the AGM of 20 August 2019, right? And Ram was being reappointed in AGM in 20th August 19, and Ram served as WTD for nearly 4 years, and his tenure would expire on 24 December 2020. Okay? Now, further company's upcoming AGM is on 20th October 19. इन्होंने reappointment कर लिया 20th August 19 को. You think the reappointment is valid? Reappointment can happen in the last year of his term. Yes, उसका term खत्म होने वाला है December 20. तो उसका reappointment December 19 के बाद ही हो सकता है. उसके हो नहीं सकता. And उन्होंने पहले कर लिया है. Obviously. B is the answer. A जो है वो बड़ा convincing है कि अगर AOA allow करे तो more than 1 year in advance also you can appoint. But that's not the answer. Yes. So B is the answer. Okay. हेलो आते मेरे को समझ नहीं आया तुम्हारे साथ क्या हो रहा है. तुम्हारे आंसर रॉन्ग जाते तो योर स्माइल गोज, तुम्हारे आंसर करेक्ट जाते तो योर स्माइल गोज. पब्लिक लाइक इट हैज टू गो, वी डिसाइड. ये आधे एक घंटे में स्माइल हैज टू, आई एम हैप्पी टू सैड स्टोरी खत्म कर छोड़ेंगे. ठीक है, वी स्टार्ट विद अ स्माइल एंड वी गो बैक. आज तो मतलब आई डोंट थिंक यू हैव एनी स्ट्रेस टू टेक ना. क्या स्ट्रेस लोगे आज बताओ, आज तो तुमको सब आता था. बट ठीक है, ले लो तुम स्ट्रेस, जिस बात का भी ले रहे हो. सो द सेम रूल, इन द लास्ट ईयर ऑफ हिज टर्म ही कैन बी अपॉइंटेड. यस ठीक है. This is my favorite question. इसका साइज देख रहे हो तुम, मस्त है ना एकदम. अच्छा क्वेश्चन है. अच्छा, यू वांट मी टू रीड, आई हैव टू रीड ना, आई रीड फिर तुम अपने हिसाब से पढ़ते रहना. MDH मसाला एंटरप्राइज लिमिटेड पब्लिक कंपनी इनकॉर्पोरेटेड अंडर कंपनीज एक्ट 2013 इज इनटू द बिजनेस ऑफ ट्रेडिंग ऑफ वेरियस चाट मसालास यूज्ड इन डेली फूड आइटम्स. मिस्टर नायक वॉज अपॉइंटेड एज CFO ऑफ द कंपनी ऑन 2 जुलाई 2017 बाय द बोर्ड. In the upcoming board meeting scheduled on 30th April 20, Mr. Rinkesh, aged 55 years, was appointed as MD of the company. The board of directors also made a reappointment for another term of 3 years in the said meeting. Further, in AGM of the company held on 30th June 2020, appointment of Mr. Rinkesh was approved by the company and the members also noted reappointment of Mr. Vinayak as CFO for another term of 3 years. You are required to state whether reappointment of Vinayak is valid in law.
मैं इसलिए रुकी हूँ ऑप्शन देने के पहले कि पहले क्वेश्चन तो पढ़ लो. ये रहे आपके ऑप्शन. ए, यस द रीअपॉइंटमेंट ऑफ रविनायक इज वैलिड इन लॉ एज द बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स मे अपॉइंट हिम फॉर सच टर्म एज इट थिंक्स फिट. बी, नो द रीअपॉइंटमेंट ऑफ मिस्टर विनायक इज नॉट वैलिड इन लॉ एज नो केएमपी शैल बी रीअपॉइंटेड अर्लियर देन वन ईयर बिफोर एक्सपायरी ऑफ हिज टर्म. सी, नो रीअपॉइंटमेंट ऑफ मिस्टर विनायक इज नॉट वैलिड इन लॉ एज रीअपॉइंटमेंट हैज बीन सब्सिक्वेंटली अप्रूव्ड बाय द कंपनी इन जीएम. डी, बोथ बी एंड सी. ये अच्छा, मतलब इसके लिए फिर से जाके बी एंड सी पढ़ो. ओके, ओके, परफेक्ट फॉर योर आंसर. आई डोंट इवन सी पीपल स्टार्टिंग टू फाइंड आउट अपना एबीसीडी की क्या रेस करने. एक जन दो जन को छोड़ के बाकी पढ़े ही जा रहे, पढ़े ही जा रहे. ओके, बी ए डी. अरे आई एम लाइकिंग नाउ. डी मिल चुका है, ए आंसर भी आ चुका है, बी आ चुका है. कोई तो होगा जो सी भी बोलेगा. बी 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 बी, कोई सी बोल रहा है क्या? अब तक एक भी क्वेश्चन नहीं आया जिसमें ए बी सी डी चारों आए हों. ओके, बी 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 सी भी है. देखा, आज आए ए बी सी डी सारे. अब मजा आया. सौरभ ने तो इसीलिए सी बोल दिया बिकॉज मैम आप बहुत पूछ रहे हो सी चाहिए, लो सी ले लो, बस खुश रहो. ओके, सो फॉर नाउ, अच्छा पहले ही आपने सी बोला था, चलो वेरी गुड. नाउ आई हैव ए बी सी डी, चारों आंसर्स हैं. तो इसमें क्या मतलब क्या करना है इसका? ऑल ऑफ द अबव, सब ग्रीन कर दे, एवरीथिंग आंसर अकॉर्डिंग टू समबडी ऑफ द अदर. सॉरी, अच्छा चलो अब सुनो ना. आई टेल यू द दिस इज दैट ट्रिकी क्वेश्चन दैट आई वाज टॉकिंग अबाउट. ठीक है, दूसरा, इफ यू रियलाइज यहाँ पे इन्होंने क्या किया ना, देव जम्बल्ड अप. उन्होंने एक अपॉइंटमेंट विनायक का दिखाया, एक अपॉइंटमेंट रिंकेश का दिखाया. ठीक है, रिंकेश एमडी है, विनायक सीएफओ. ओके, फिर वो तुमसे रिंकेश की अपॉइंटमेंट की थोड़ी देर बात करते रहे करते रहे करते रहे और लास्ट क्वेश्चन विनायक के अपॉइंटमेंट का पूछ लिया. इफ यू नोटिस्ड, रिंकेश की अपॉइंट का कोई क्वेश्चन ही नहीं, द क्वेश्चन इज अबाउट विनायक अपॉइंटमेंट. ठीक है, इफ यू अंडरस्टैंड, रिंकेश इज एमडी, विनायक इज सीएफओ. यस, एमडी के लिए 196 लगेगा, सीएफओ के लिए 203 लगता है. ठीक है, ये जो रूल्स हैं, दैट कुड बी अपॉइंटेड फॉर 5 इयर्स एंड रीअपॉइंटमेंट इन द लास्ट ईयर, ओपन चार बार से पढ़ रहे, दैट इज फॉर एमडी, नॉट फॉर सीएफओ. विनायक इज द सीएफओ. सीएफओ के अपॉइंटमेंट का कोई टर्म ही नहीं प्रिस्क्राइब्ड है, बोर्ड जब चाहे जितने टाइम के लिए चाहे बिंदास अपॉइंट कर सकता है. द मस्ती दैट दे डिड वाज एमडी को बीच बीच में तुम्हारे साथ हॉपिंग खिला रहे थे वो. जैसे ही विनायक आता है एमडी रिंकेश आ जाता है, रिंकेश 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 क्वेश्चन ऑन विनायक. हेलो, पहले आपको वो ट्रिक समझा, एनीवेज लाइक आंसर बता, आंसर तो मैं अभी बता दूंगी यार, इंपॉर्टेंट आंसर नहीं अभी. इंपॉर्टेंट फॉर यू टू आइडेंटिफाई हाउ डू दे प्ले विद योर ब्रेन्स. रिंकेश का कोई काम है इस पूरे क्वेश्चन में एक्सेप्ट टू कंफ्यूज यू. रिंकेश इज नॉट हियर फॉर एनीथिंग एल्स. स्ट्रेट सीएफओ पूछते और सीएफओ के ऊपर क्वेश्चन पूछते, तुम करेक्ट आंसर देते एक मिनट में. बिकॉज यू हैव नोटिस्ड सीएफओ इज केएमपी बट ही इज नॉट एमडी डब्ल्यूडी मैनेजर. केएमपी फिर छह होते हैं, एमडी डब्ल्यूडी मैनेजर, सीईओ, सीएफओ, सीएस. यस, आई होप यू अंडरस्टैंड व्हाट दे डिड. रेस को खाली जस्ट टू डॉज यू उन्होंने रिंकेश रखा बीच में. Then you read the question, उन्होंने विनायक को अपॉइंट किया, they're asking you, you are required to state whether reappointment of विनायक is valid in law. Of course it's valid in law and the answer has to be A. The appointment of Vinayak, the appointment of Vinayak is valid in law as the board of directors may appoint him for such term as they think fit because CFO है, वो MD नहीं है, MD रिंकेश है जिसके appointment के बारे में question नहीं. Hello, see that's the reason I always say MCQs जितना help करते उतना खींच भी लेते तुमको नीचे. Reason being MCQs you are like you don't want to put that much time ना for one or two marks. तो तुम फटाक से पढ़ के फटाक से आंसर लिखते हो, तो
तो एमसीक्यू जितना अच्छा दैट इट विल गिव यू वन मार्क वेरी इजीली विदाउट राइटिंग डिस्क्रिप्टिव, इट कैन एक्चुअली वेस्ट योर टाइम ऑल्सो. नेगेटिव मार्किंग तो नहीं बट टाइम वेस्ट हो जाता ना. ओ यार मैंने ये पढ़ा ही नहीं, मैं सोचा. एंड एमसीक्यूज तो क्या बाहर आकर डिस्कस भी नहीं हो सकते. आई होप यू नो. सो देयर इज नो वे फॉर यू टू नो. वो तो बस भगवान भरोसे दे दिया तो दे दिया. देयर सो मेनी थिंग्स हैपन लाइक दिस यू नो. जब तुम उस क्वेश्चन को दूसरी बार पढ़ते हो तुमको क्लिक होता है. हुआ होगा ना अपने तीन सेशन में कभी तो. व्हेन यू रीड इट फॉर द सेकंड टाइम इट क्लिक्स. अरे यार ये नहीं सोचा वहां. सेकंड टाइम है नहीं, ओनली वंस. ओके सो लर्न रीडिंग एमसीक्यू सब छोड़ के एकदम ध्यान से. एंड ये चीज मैंने अपने हर स्टूडेंट को सिखाई है. एंड ऑल ऑफ यू हैव एवर अटेंडेड माय लेक्चर्स और एनीथिंग, या तुमने मेरा कोई रिवीजन लेक्चर भी देखा, यू नो दिस. ये बहुत इंपॉर्टेंट रूल है सीए फाइनल का. देयर आर केस स्टडी के दो पार्ट्स होते हैं गाइस, केस एंड क्वेश्चन. केस तुम्हें सब बताता है व्हाट इज हैपनिंग, बट यू आर नॉट सपोज टू आंसर द केस, यू आर सपोज टू आंसर द क्वेश्चन. जब जब केस के चक्कर में कंफ्यूज हो गए ना तो अटक जाओगे, क्योंकि मार्क्स क्वेश्चन के आंसर के होते हैं. बहुत बड़ा केस था, केस भी अपॉइंट हो रहा है, ये भी अपॉइंट हो रहा है, दैट इज केस. ओवर हियर इफ आई टू टेल यू केस एंड क्वेश्चन, अगर मैं तुम्हें शॉर्ट में समझाऊं, ये जो पूरा है ना एमडीएच मसाला से लेके यहां तक, ये केस है. क्वेश्चन सिर्फ इतना सा है और आंसर उसी का देना होता है हमेशा. ऑलवेज लर्न टू डिफरेंशिएट बिटवीन केस एंड क्वेश्चन. पूरा केस पढ़ो फिर आंसर स्टार्ट करने पहले एक बार वापस जाके देखो क्वेश्चन क्या था. मुझे एक क्वेश्चन का आंसर देना, मेरे को केस का आंसर नहीं देना. एक केस के 10 क्वेश्चन बन सकते हैं. दिस इज वॉट आई टीच ऑल माई स्टूडेंट्स ऑन माई फर्स्ट लेक्चर. मेरा जो पहला लेक्चर होता ना उसमें पब्लिक को यही समझाने के लिए क्वेश्चन पूछती हूँ, फॉर देम टू अंडरस्टैंड कि कैसे क्वेश्चन में फर्क होता है. यस सीए फाइनल में तो वो सबसे बेस्ट ट्रिक है. केस इतना कंफ्यूजिंग बना, बंदा क्वेश्चन पड़ेगा ही, केस का ही आंसर देने बैठ जाएगा. विच जस्ट हैपेंड विद मेनी ऑफ अस. यस ठीक है. अरे तो क्योंकि लर्निंग ना. हेलो हाँ. सो नाउ इफ यू लाइक मैम इसका आंसर, ये इसका ट्रिक मेन था. बाकी इफ यू नो सेक्शन 203 में देयर इज नो टर्म फॉर अपॉइंटमेंट ऑफ सीएफओ, उनका कोई टर्म नहीं होता. इसका ट्रिक इंपॉर्टेंट था. यस यस. सो कमिंग टू द लास्ट क्वेश्चन ऑफ द सेशन. गो डेयरी कंपनी लिमिटेड. गाइस स्माइल अगेन, लेट्स रीस्टार्ट विद द स्माइल. या थैंक यू. गो डेयरी कंपनी लिमिटेड, अ पब्लिक कंपनी इनकॉर्पोरेटेड अंडर कंपनीज एक्ट 2013, इज इनटू द बिजनेस ऑफ सेलिंग डेयरी प्रोडक्ट्स through online mode. Mr. Dhaval is holding the position of WD in the company. During the financial year ended March 2020, the office of Mr. Dhaval got vacated, attracting disqualification under Section 164. You are required to advise how shall the board of directors fill the vacancy of Mr. Dhaval considering the provisions of Companies Act. Here are your options. A. Vacancy shall be filled by the board at the meeting of board within a period of 3 months from the date of vacancy. B. Vacancy shall be filled by the board at a meeting of board within a period of 6 months from the date of vacancy. C. Vacancy shall be filled by the board at a meeting of board within a period of 2 months from vacancy. And D. Vacancy shall be filled by the board at a meeting of board within a period of 1 month from the date of vacancy. Okay, so now I'm getting answers A, B, A, B, A. अरे वाह, A B A B A B चले आए. ए बी ए बी. आई एम लाइकिंग दिस नाउ. मेरे को एक्सपेक्टेड नहीं था तुम इसमें भी करोगे, बट अब तुम कर रहे हो तो मेरे को मजा आ रहा है. ए बी ए बी ए बी. ओके ओके रख लो रख. थैंक यू. बाय द वे ये मैं हमेशा अपने स्टूडेंट्स को बोलता हूँ, तुम्हें बता दूँ, जब यू मेक अ क्वेश्चन फॉर अ स्टूडेंट, ठीक है, ऑनेस्टली किसी भी क्वेश्चन बनाने वाले की सबसे सैटिस्फाइंग चीज क्या है, दैट यू आर नॉट एबल टू आंसर. क्वेश्चन बनाने का मजा तो तभी है ना जब सामने वाला आंसर ना दे पाए. इफ यू आर एबल टू आंसर तो क्या क्वेश्चन बनाया, कुछ भी, ठीक है. सबसे ज्यादा मजा तभी आता है व्हेन यू आर नॉट एबल टू आंसर. एंड दैट इज द रीजन आई मेक मेरे जो एसी लिमिटेड के क्वेश्चन होते हैं वो ऐसे ही होते हैं, सो दैट यू शुड नॉट बी एबल टू आंसर. क्यों? क्योंकि वंस यू लर्न क्रैकिंग दैट लेवल ना, तो फिर तुम ऐसे इतना दिमाग नहीं डालता. कुछ चीजें डिफिकल्ट बनाता, बहुत डिफिकल्ट हर चीज नहीं बनाता. सो देन यू विल बी एबल टू क्रैक इट. ये जो क्वेश्चन है ये बहुत सिंपल है, बहुत सिंपल है, बट आई विल टेल यू कंफ्यूज्ड. यू आर कंफ्यूज्ड बिकॉज तुमने सेक्शन 149 सबसेक्शन 1 विमेन डायरेक्टर की कैजुअल वैकेंसी भरने का एक रूल पढ़ रखा है, एंड सेक्शन 203 सबसेक्शन 4 में केएमबी की कैजुअल वैकेंसी भरने का रूल पढ़ रखा है. और वो दोनों जिसमें से एक आंसर 3 months है, एक आंसर 6 months है, वो दोनों तुम्हारे सामने. नोबडी एवर टोल्ड मी द आंसर सी और डी. अरे 2 महीना 1 महीना तो कोई पढ़ेंगे, नॉनसेंस. यही दोनों पढ़े हैं, सो वन ऑफ दिस हैज टू बी द आंसर. आई टेल यू 3 months विमेन डायरेक्टर का, 6 months KMP का.
हेलो 6 months KMP का रूल. ओके तो एंड ये चीज ना मैं अपने सब स्टूडेंट्स को सिखाती हूँ, मैं तुम्हें भी सिखा रही हूँ आज. जब भी तुमने 149 पढ़ा वहां पे 3 months था, फिर बहुत टाइम बाद जाके तुम थर्ड चैप्टर खत्म है, वहां 203 पे तुमने 6 months पढ़ा. ऑलवेज हैव दिस हैबिट, जहां तुमने 6 months पढ़ा उसके बाद में से चार्ट बनाने का. कैजुअल वैकेंसी ऑफ वुमेन डायरेक्टर एंड ऑफ केएमपी, दिस इज डिपेंड विद इन 3 months और 3 months फ्रॉम वेकेशन और नेक्स्ट बोर्ड मीटिंग, व्हाटएवर इज लेटर वाला रूल है ना. सो 3 months एंड दिस इज 6 months, दिस इज अंडर सेक्शन 149(1) एंड दिस इज अंडर सेक्शन 203. जब जैसे चार्ट बनाओगे ना, हमेशा सिमिलर चीजें इतनी क्लियर रहेंगी ना आपके लिए कि इफ सच अ क्वेश्चन कम्स, दिस चार्ट विल फर्स्ट कम टू माइंड कि मैंने ऐसा कुछ बनाया था. दिस इज आई कॉल एज इंटरलिंकिंग सेक्शंस. स्टूडेंट्स कम अप टू मी आस्किंग, मैम आपको तो क्लिक हो जाता है, हमको कैसे क्लिक होगा? आई टेल यू कैसे क्लिक होगा. हर किसी को क्लिक होता है. तुम्हारे साथ ही हुआ है कभी यू रेड समथिंग यू फेल्ट, अरे यार ऐसा कुछ कभी तो भी पढ़ा? डज दिस हैपन विद यू? क्या पढ़ा वो सब नहीं पता, बट डज दिस कम टू योर माइंड कि आई हैव स्टडीड समथिंग लाइक दिस समवेयर? हैपेंस राइट. बस दैट इज द मोमेंट गाइस, सबको क्लिक होता है. बट व्हाट यू डू इज यू जस्ट मूव अहेड थिंकिंग यार छोड़ना कौन ढूंढेगा कहां पड़ा है. द मोमेंट यू डू दैट यू हैव लॉस्ट द लास्ट चांस ऑफ लर्निंग इंटरलिंकिंग सेक्शंस. जैसे ही ऐसा लगे ना ऐसा कुछ तो भी कहीं तो भी पढ़ा है, तो ये तभी होता है जब इज्जत से पढ़ाई की, पेजेस घुमाए उड़ाए हैं, तो यू विल नेवर फील कि मैंने ऐसा कुछ कहीं तो भी पढ़ा है. दिस हैपेंस ओनली व्हेन यू जेन्युइनली स्टार्टेड. ठीक है, जैसे ये फील आए ना जस्ट गो बैक, 2 मिनट दे दो यार उसको और सोचो कहां पढ़ा है. गो बैक एंड रीड, हो सकता है वो सेम थे ही नहीं, वो सिमिलर थे ही नहीं. योर मन का डाउट विल एंड एंड इफ दे वर सिमिलर तो ऐसा एक चार्ट बन जाएगा हमेशा के लिए, क्लैरिटी आ जाएगी. क्लिक सबको होता है, यू जस्ट वॉक ओवर इट एंड यू डोंट पुट सम एम्फसिस ऑन इट. इंटरलिंकिंग तभी होगा जब यू डोंट वॉक ओवर. ठीक है, ये था वो इंटरलिंकिंग. ऐसे ही और भी बहुत चीजें हैं, जैसे आई गिव यू वन मोर एग्जांपल. इफ अ डायरेक्टर इज आस्क्ड टू वेकेट ऑफिस बाय एनसीएलटी, एनसीएलटी ने एक डायरेक्टर को बोला वेकेट योर ऑफिस and he does not vacate. मेरी बात ध्यान से सुनना. NCLT ने एक डायरेक्टर को बोला vacate your office and he does not vacate office. तो ICA ने तुम्हें एक बढ़िया सा क्वेश्चन बना के दिया, so and so is the director or NCLT has passed an order for him to vacate the office, but he is continuing in office. He is not vacating his office. What is the punishment for not vacating the office of a director? I tell you, the idea of this language is ताकि बार बार तुम्हारे दिमाग में vacation of office का section आए. क्योंकि नॉर्मली वेकेशन ऑफ ऑफिस करके सेक्शन 167 है, पता है चैप्टर 1 ब्रे सेक्शन 167 करके सेक्शन है, वहां पे पेनल्टी भी है दैट वेकेशन ग्राउंड्स अट्रैक्टेड एंड यू डोंट वेकेट, तो देयर इज अ पेनल्टी देयर. ऑटोमेटिकली तुम्हारे दिमाग में 167 आएगा और तुम लिख के आ जाओगे वेकेशन अटो एंड यू नॉट वेकेटिंग, दिस इज अ पेनल्टी. बट आई टेल यू ये क्वेश्चन 167 का नहीं था, ये क्वेश्चन ऑपरेशन मिसमैनेजमेंट का था. ऑपरेशन मिसमैनेजमेंट में एक सेक्शन है पावर ऑफ ट्रिब्यूनल, जिसपे दे आस्क यू टू वेकेट ऑफिस और उसके कॉन्सिक्वेंसेस में लिखा इफ यू स्टिल डोंट वेकेट, तो वहां अलग पेनाल्टी है. और ये क्वेश्चन उसका था बिकॉज एनसीएलटी आस्किंग यू टू वेकेट इज नॉट अ ग्राउंड अंडर 167 के ग्राउंड से वेकेशन अटैक्ट हुआ एंड यू डोंट वेकेट, तो उसकी पेनाल्टी है. बट अगर एनसीएलटी ने वेकेट करने बोला एंड यू डोंट वेकेट, तो वो अलग चैप्टर. बट वो क्लिक होना चाहिए कि भाई जब मैं ऑपरेशन मिसमैनेजमेंट पढ़ रहा हूँ, मेरे को आया इमीडिएटली शुड राइट 167 में वेकेट नहीं किया तो ये पेनाल्टी और यहाँ वेकेट नहीं किया तो ये पेनाल्टी. हेलो, क्लिक सबको होता है, यू जस्ट वॉक ओवर इट. इज दिस ओके? सो आई जस्ट एक्सप्लेन यू ये कहां लिखा है सो दैट आई कैन गो अहेड. सो सेक्शन 203 अपॉइंटमेंट ऑफ अपॉइंटमेंट एंड रेमुनरेशन ऑफ मैनेजरियल पर्सनल, दिस इज अपना बुक में यहां लिखा है कैजुअल वैकेंसी इन द ऑफिस ऑफ केएमपी शुड बी फिल्ड विद इन अ पीरियड ऑफ 6 months फ्रॉम सच वैकेंसी. इज दिस ओके? 10 क्वेश्चन खत्म हो गए वैसे, मैम पता ही नहीं चला. देखो चला ठीक है, और तुम्हें भी चला है अच्छा खासा पता, बिकॉज आज कैसे हुआ ना वो स्माइल बहुत लोगों के अभी भी गायब है. ठीक है, दे स्टिल नॉट कम बैक. ओके सो सबसे पहले दिस एज यू ऑलवेज नो, इससे पता चलता है अपना खत्म हो गया आज का सेशन. ओके सो ये समरी बुक से ये स्क्रीनशॉट आते हैं और ये जो ये है ये पीएम है जिससे ये क्वेश्चन आ रहे हैं. ये पीएम हमारी बनाई हुई नहीं है एक्चुअली, इंस्टीट्यूट ने आज तक जितने भी क्वेश्चंस बनाए थे भी हमने तो ये भी किया कि यू नो स्टडी मटेरियल में एग्जांपल्स होते हैं हमने वो भी इसमें डाले, सो दैट आईसीए कहीं से भी पूछ रहे हो तुम्हारा प्रैक्टिस रहना चाहिए आईसीए की लैंग्वेज का. तो देर आर पास एग्जाम क्वेश्चंस, देर आर आईसीआई के एग्जांपल्स ऑल्सो और बाकी सजेस्टेड आंसर्स आरटीपी वो सब है इसमें. इसी में से 100 क्वेश्चंस हम आजकल सॉल्व कर रहे हैं. इज दिस ओके? ठीक है, अब किसी को कुछ बोलना है?
नहीं तो फिर मेरे को बोलना है, मैं तो बोल ही रही हूँ। पब्लिक को कुछ बोलना नहीं, पर अनम्यूट कर लिया खुद को, ऐसा क्यों किया जब बोलेंगे तो। हाँ जी सॉरी, सेक्शन 197 सबसेक्शन 13। ओके हाँ ओके, सेक्शन 197 सबसेक्शन 13 इज की मतलब वो इंश्योरेंस पॉलिसी, डिफॉल्ट इंश्योरेंस ऑफ योर डायरेक्टर्स। इफ यू नो नॉर्मली इफ एनीथिंग द कंपनी ऑन बिहाफ ऑफ डायरेक्टर, तो वो डायरेक्टर की सैलरी में ऐड हो जाता है, राइट। बट डिफॉल्ट इंश्योरेंस इज समथिंग दैट कंपनी टेक्स आउट ऑन बिहाफ ऑफ डायरेक्टर एंड प्रीमियम इज पेड ऑन बिहाफ ऑफ डायरेक्टर बाय द कंपनी। सो नॉर्मल रूल्स के हिसाब से दिस प्रीमियम शुड बी एडेड टू डायरेक्टर्स रेम्यूनरेशन, बट सबसेक्शन 13 में बोला है दैट डिफॉल्ट इंश्योरेंस है, मतलब ये आप क्लेम करोगे जब डायरेक्टर डिफॉल्ट करे, राइट। तो जिस दिन डायरेक्टर डिफॉल्ट करेगा तब तक डोंट एड टू हिज सैलरी, लेट कंपनी पे द प्रीमियम। डिफॉल्ट वाले दिन ये देखो कि वॉज इट रियली डायरेक्टर्स मिस्टेक और वॉज इट नॉट डायरेक्टर मिस्टेक, बिकॉज कभी कभी डिफॉल्ट डायरेक्टर की गलती से नहीं होते, कंपनी की गलती से होते। ओके, सो इफ इट टर्न्स आउट टू बी इट इज डायरेक्टर्स मिस्टेक, देन द होल प्रीमियम विल बी एडेड टू हिज सैलरी, हिज रेम्यूनरेशन, कंसीडर एज इफ पेड टू हिम। बट इफ इट इज फाउंड आउट दैट इट वाज कंपनीज मिस्टेक, देन दैट पार्ट विल नॉट बी एडेड टू हिज रेम्यूनरेशन। दिस इज सबसेक्शन 13। ओके सो और भी कोई कुछ बोल रहा था, आई थिंक कोई नहीं बोल रहा ना, तो मैं ही बोलूं। बिकॉज अब तक यू नो कौन से चैप्टर के क्वेश्चन है, तब तुम्हें सोचना पड़ेगा कौन से चैप्टर से आ रहे हैं, बिकॉज एग्जाम में एक्चुअली तुम्हें सोचना पड़ता है। नाउ तो यू नो ना, दिस इज वाई ईजी फॉर यू, तुम्हें पता है कौन सा चैप्टर पढ़ना है, एग्जाम में थोड़ी पता है कौन से चैप्टर से क्वेश्चन आएगा। तो फ्रॉम टेकिंग यू टू स्टेप वन आई टेक टू दैट लेवल जहाँ तुम्हें खुद ये भी आइडेंटिफाई करना पड़ता है कि ये चैप्टर कौन सा है। ओके एंड इन दैट प्रोसेस वील फिनिश ऑफ, सो वी आर डन विद थ्री सेशंस, नेक्स्ट सेशन विल बी ऑन इंस्पेक्शन इन्वेस्टिगेशन। So I'll see you in the next session. Till then, please study inspection investigation थोड़ा ज़्यादा पढ़ना, क्योंकि उसके सारे सेक्शन सिमिलर है, सारे रूल सिमिलर है। द मोर यू स्टडी द मोर कन्फ्यूज यू गेट, ठीक है। और कंजन सॉल्व करने का एक ही तरीका है, यहीं आ जाओ साथ में करेंगे। इज दिस ओके? सो नाउ जस्ट बिकॉज वी स्टार्टेड विद अ स्माइल, एंडेड विद अ स्माइल, I'll see you in the next class. Bye bye guys. So I'll see you on Monday at 4. Yeah? ओके, तो अगर आराम से इन्वेस्टिगेशन पढ़ लो। बाय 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 गाइस।